नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एग्ज़ाम पाथफाइंडर में, जहां हम आपके लिए गवर्नमेंट जॉब्स, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, एडमिशन और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है EPF अलर्ट ऐप, उसको भी प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आरआरबी के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई थी एनटीपीसी के लिए 2019 में, तो उसका टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल जानकारी दूंगी, तो वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिएगा। इससे रिलेटेड अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हो तो इस तरह से यहाँ पे अटैचमेंट्स गिवन है, जिसको आप देख सकते हैं। उसी के साथ जो रिजल्ट का लिंक है वो भी आपको पीडीएफ में अवेलेबल मिल जाएगा, तो वो पीडीएफ आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी। इसके बाद आप लॉगिन करके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। क्लिक हियर टू चेक रिजल्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप इस तरह से इनके ऑफिशियल पोर्टल पे पहुंचेंगे, जहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, और उसके बाद आप अपना टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जो भी डिटेल्स आप फिल करें, आप उसको करेक्टली फिल करें, तभी आप लॉगिन कर पाएंगे और अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो अगर आपने ये टेस्ट दिया था तो आप अपना रिजल्ट जल्द से जल्द चेक करें। ये लिंक आपको पीडीएफ में अवेलेबल मिल जाएगा, तो आप वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली पोर्टल पर विजिट करके लॉगिन करके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। मैंने आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी है। अगर आप इस इवेंट को शेयर करना चाहते हैं तो शेयर बटन पर क्लिक करके शेयर कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ, और इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इस इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं तो हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके डिस्कस बटन पे क्लिक करके हमारे प्लेटफॉर्म community.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आप लोगों की मदद के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो आप स्क्रॉल करके जब आप नीचे आएंगे तो एक राइट रिप्लाई का सेक्शन होगा, जहाँ पे आप रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। ये हमारा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे सारे नोटिफिकेशन सेक्शन वाइज बाइफरकेट कर रखे हैं। टॉप ऑर्गेनाइजेशन का सेक्शन है, ये अपडेट आरआरबी से रिलेटेड है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे जो भी इससे रिलेटेड लेटेस्ट इवेंट है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे, तो उसके बाद आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।